अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, लाहौर रियल एस्टेट के यूट्यूब चैनल से मैं हूं ऑन नकवी एंड माई कॉन्टैक्ट नंबर इज़ 032242222044। व्यूवर्स, आज हम आपको एरियल व्यू करवा रहे हैं DHA फेज़ 8 W ब्लॉक का, जिसके अंदर हम इसकी लोकेशन को, इसकी प्राइसेस को और अंदर जो डेवलपमेंट होगी आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम इसकी लोकेशन डिस्कस कर लेते हैं। DHA फेज़ 8 W ब्लॉक जो है सबसे हॉट ब्लॉक है। ये सेंट्रल लोकेशन बिल्कुल आता है ब्लॉक, जो कि ब्रॉडवे रोड जो है 160 फीट रोड, उससे इसको एक्सेस है। MB मेन बुलेवर्ड फेज़ 6 वहाँ से इसको एक्सेस है। फेज़ 5 से इसको एक्सेस है। रिंग रोड जो है इसको वहाँ से भी एक्सेस आती है, दोनों साइडों से। जो ब्रॉडवे से आती है वहाँ से भी इसको एक्सेस मिलती है, और जो मेन बुलेवर्ड फेज़ 5 से रिंग रोड आती है वहाँ से भी W ब्लॉक को ईजीली एक्सेस मिलती है। व्यूअर्स, हम बात करते हैं अब इसकी प्राइसेस के हवाले से। जो यहाँ पे कटिंग्स अवेलेबल हैं, 1 कनाल और 2 कनाल के प्लॉट्स W ब्लॉक के अंदर अवेलेबल हैं। सबसे प्राइमरी ब्लॉक है W ब्लॉक। यहाँ पे जो इस टाइम पे 1 कनाल का प्लॉट है वो मिनिमम आपको मिलता है 3 करोड़ 60 लाख से लेके 4 करोड़ 85 लाख रुपए में। और अगर हम 2 कनाल के प्लॉट्स की बात करें तो वो 9 करोड़ 75 लाख से लेके 12 करोड़ रुपए तक एज़ पर लोकेशन 2 कनाल के प्लॉट प्राइस है। व्यूअर्स, अब हम बात करते हैं इसके अंदर जो फीचर्स हैं W ब्लॉक के। इसके इतने ज़्यादा जो प्राइसेस हाई हैं, उसमें इतनी ज़्यादा प्राइसेस हाई होने की रीज़न्स क्या हैं। सबसे पहले तो अगर इसके अंदर हम बात करें, W ब्लॉक के अंदर किसी किस्म का कोई ड्रॉबैक नहीं मिलता। कंस्ट्रक्शन के हवाले से भी अगर आप देखें अपनी स्क्रीन के ऊपर, तो सबसे ज़्यादा कंस्ट्रक्शन भी W ब्लॉक के अंदर हो रही है। W ब्लॉक के अंदर जो एक सेंट्रल पार्क है, 28 कनाल का पार्क है, वो डेवलप हो गया हुआ है। टोटल पार्क अगर आप देखें तो इसके अंदर 4 पार्क्स आते हैं W ब्लॉक के अंदर। इसके अंदर कमर्शियल एरिया CCA 2 इसके साथ अटैच होता है, JV प्रोजेक्ट इसके साथ आ जाता है, और यहाँ पे JV प्रोजेक्ट सिर्फ फेज़ 8 के अंदर यहाँ पे JV प्रोजेक्ट आता है। रोड्स वाइज अगर आप देखें तो इसके अंदर 70 फीट रोड, 100 फीट रोड और 120 फीट रोड आपको यहाँ पे वाइड रोड्स मिलते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे अगर आप इसकी एक्सेस देखें तो इसके अंदर हर तरह से ईजीएस्ट एक्सेस मिलती है। ड्रॉबैक यहाँ पे आपको कोई किसी किस्म का ड्रॉबैक नहीं, कोई ग्रेवयार्ड नहीं, कोई विलेज नहीं है। यहाँ पे कोई आपको ऐसे रोड ब्लॉक नहीं मिलता कि यहाँ पे ब्लॉक रोड आगे जाके ख़त्म हो जाता है। हर तरह से आपको यहाँ से रोड की आगे एक्सेस मिलती है। अगर आप एक्स ब्लॉक की साइड से देखें, वहाँ पे भी आपको 100 फीट रोड मिलता है। अगर आप ब्रॉडवे वाली साइड पे देखें तो वहाँ पे भी आपको 160 फीट रोड मिलता है। इसके साथ ही यहाँ पे JV प्रोजेक्ट आपको मिलता है कमर्शियल CCA 2 के साथ, और यहाँ पे जो है पार्क्स के अंदर भी आपको फैसिलिटीज़ मिलती है। यहाँ पे आपको सेक्टर शॉप्स भी हैं। W ब्लॉक जो है इस टाइम पे इन सब चीज़ों की वजह से यहाँ पे W ब्लॉक के अंदर जो प्राइसेस हैं वो सबसे ज़्यादा हैं। ओवरऑल DHA फेज़ 8 के अंदर जो सबसे अच्छी प्राइसेस हैं वो W ब्लॉक के अंदर है। अभी भी यहाँ पे जो कंज्यूमर रेट के अंदर जो एंड कंज्यूमर है वो यहाँ पे घर बना सकता है, चूँकि अभी भी इसकी कंपेरेटिवली फेज़ 5 से प्राइसेस कम है। इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से भी ये बहुत अच्छा ही है। अपने प्लॉट्स की आप असेसमेंट के लिए मेरे से रब्ता कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर नोट कीजिए 032242222044 मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। अपने प्लॉट की सेल परचेज़ के लिए भी आप मेरे से रब्ता कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। ऑन नकवी, अल्लाह हाफ़िज़।